व्हाट्सअप गाइस, कैसे आप सभी लोग। वेलकम बैक टू माय अनदर गेम प्ले वीडियो। तो आज हम लोग दोबारा से खेलने जा रहे हैं रोपीरो। तो अभी मुझे यहाँ जाना है अपने हाउस पे वापस। पहले ये स्पिन करके पैसा मुझे शॉटगन आरपीजी मिल जाता। आरपीजी नहीं मिलता है। चलो अब हमें उधर जाना है। चलो सीधे चलते रहो। गाइस और पीछे थोड़ा, नहीं सॉरी ये और पीछे और ये आ गए। इसमें किसी का सेंस ही नहीं है। मतलब कि यहाँ हेलीकॉप्टर उड़ रहा है, पेड़ के पत्ते हिल रहे हैं। अननोन, मुझे नहीं जाना। चलो तो यहाँ पे हेलीकॉप्टर लैंड करने में दिक्कत हो रही है। उधर जाते हैं हेलीकॉप्टर। तुमने वहाँ का मार्क कर दिया, मुझे जाना है वहाँ। स्टार्ट मीट टिप्शन। हाय हेलो टिप्शन। क्या स्कूल होलगेन मुझे नहीं पता। स्मोकिंग करता है बैठ के। चलो दौड़ो और अपने हेलीकॉप्टर के पास चलो। ओए एक सेकेंड, मेरा हेलीकॉप्टर इसमें इंडियन बाइक ड्राइविंग जैसा आने लगा। कैसे? क्या? अरे गाइस वो कुछ नहीं, अब पता नहीं कौन से कैसे क्या कर रहा था। तो यहाँ ये रास्ता तोड़ो। तो अब मिशंस करने ये वाला तो नहीं हो पाया। चलो